Hello everyone, my name is Hari Mohan Rai. I am assistant professor in Krishna Engineering College in the Department of Electronics and Communication Engineering. In today's lectures, I am going to explain you about extrinsic semiconductor, nothing but n-type and p-type semiconductor in detail, which is the part of basic electronics engineering. Before starting this, we'll have little bit discussion on the previous lecture which we have studied. So in the previous class, we have talked about semiconductor types, that means how many types of semiconductors are there. And in that lecture, we have discussed about there are two types of semiconductor basically, which is nothing but intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. In the previous lecture, we have also defined intrinsic semiconductor and extrinsic semiconductor. What is this both? So in case of intrinsic semiconductor, it means that it is nothing but it is the pure form of semiconductor which is not having any kind of impurities in it. So that means in its pure form, it is nothing but behaves like an insulator. But when it comes about extrinsic semiconductor, so it was nothing but when some amount of impurity is added into the semiconductor, depending upon your application, suitable impurity adding to the semiconductor is called extrinsic semiconductor. And that type we are the extrinsic semiconductor is further divided into two parts, that is n-type and p-type. Depending upon the impurity added, just I talked, there is only two kind of impurities being added, that is pentavalent, that means having 5 valence electrons, or trivalent, that means having 3 impurities entered. So in today's lecture, we will discuss about this both extrinsic semiconductor type in detail. So in that case, already we have talked about there is two type of extrinsic semiconductor, that is n-type and p-type. So let's start with the n-type semiconductor in little detail. So n-type semiconductor, first of all, already we have defined it out, what is n-type semiconductor. N-type semiconductor ka matlab ye hua ki the semiconductor, first of all, it is a nothing but extrinsic type. So extrinsic matlab isme humne impurity add kiya hai. What kind of impurity हमने add की है? हमने pentavalent impurity add किया. That means if the pentavalent 5 valence electrons की impurity मैं अगर add करता हूँ, जैसे कि antimony, arsenic या phosphorus semiconductor में, तो वो कहलाएगा n-type semiconductor material. Clear है? Then n-type अगर इसकी बात करें, semiconductor material की बात करें, तो उसमें majority carrier क्या होती है? Majority carrier electrons होते हैं. That means it contains large number of electrons and few thermally generated holes, which we have talked already in the previous lecture, but how it is. Now, as we know that semiconductor, agar bonding jo banati hai, wo banata hai, wo hota hai covalent bonding, matlab sharing ke through, hai na? So, agar main antimony aur silicon ki baat karein, thik hai, to hum next figure mein dekhenge ki jo unki beech mein jo bonding ho rahi hai, wo covalent bonding ban rahi hai. Ab isko thoda sa hum figure ke through explain karne ki koshish karte hain. This is the figure where हमने क्या किया है, सारे सिलिकॉन एटम्स लिए हुए हैं और एक को हमने एक इम्प्यूरिटी इसमें ऐड कर दी, जिसको हमने एंटीमनी इम्प्यूरिटी लिया है. तो क्योंकि एंटीमनी के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में 5 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, सो दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पेंटावेलेंट इम्प्यूरिटी. दैट मीन्स इन ए सेमी कंडक्टर वेयर ऑल द एटम्स आर सिलिकॉन, ओनली वन एटम इज बींग एडेड ऑफ एंटीमनी, देन इट बिकम्स अ पेंटावेलेंट इम्प्यूरिटीज एंड विल गिव द एन टाइप सेमी कंडक्टर. हाउ, लेट अस सी. So just we have discussed in the previous lecture also, but let us see here how does that is working. In this case, you can see that this antimony having 5 outer electrons in the outermost orbit, so isko jo silicon ke outermost orbit mein 4 electrons hai, to iske outermost orbit ke all these electrons, I'll just show you by here, see, this electron is nothing but shared with this silicon electrons and iski bonding yahan pe complete ho jati hai, theek hai. सिमिलरली ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो आउटरमोस्ट ऑर्बिट में है, ये सिलिकॉन के इलेक्ट्रॉन के साथ अपनी बॉन्डिंग कंप्लीट कर लेता है, ठीक है. तो ये भी कंप्लीट हो गया. इसी तरीके से ये इसका जो आउटरमोस्ट ऑर्बिट का इलेक्ट्रॉन्स है, ये इस इलेक्ट्रॉन के साथ अपनी बॉन्डिंग को कम्प्लीट कर लेता है और ये भी अपनी इसकी भी शेयरिंग के साथ कोवेलेंट बॉन्डिंग कम्प्लीट हो गई. एंड सिमिलरली ये फोर्थ इलेक्ट्रॉन्स भी इसने कम्प्लीट कर लिया सिलिकॉन के साथ कोवेलेंट बॉन्डिंग शेयरिंग के साथ. नाउ अब एक इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे वैकेट रह गया, क्योंकि चार का तो बॉन्डिंग हो गई शेयरिंग के साथ, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन्स बच गया जो कि उसको बोलते हैं फिफ्थ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, जो कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स की तरह बिहेव करेगा.
Okay, so now what happens, there is a one extra electrons in this material. Suppose that this is nothing but a semiconductor material n type, which is having all 8 atoms of silicon and one is of antimony. So it means that it has one free electrons among this whole this material, isn't it? So what happens when if this electrons get any kind of energy in terms of voltage, in terms of heat, it automatically detach from its atoms and it become completely free. Get my point? And that's what the this conduction band, a conduction electrons starts. Okay, now look at out here. In this n-type semiconductor, what happens in this case, these are the nothing but these electrons are the free electrons. But when this free electrons will be completely detached from its atom, it will become an ion. Because if it will be detached from its atom, it will become like isme ek electrons ki kami ho jayegi, matlab isme holes jyada, matlab positive proton jyada ho jayenge. For example, ke liye maan lo ki koi x atom hai, isme 5 electron and 5 proton hai, theek hai. अब अगर इसमें से एक इलेक्ट्रॉन्स निकल गया, यानी कि चार इलेक्ट्रॉन्स रह गए, चार रह गए, तो इसका मतलब क्या है, इसमें पांच इलेक्ट्रॉन्स होल्स ज़्यादा हो गए, यानी कि पॉजिटिव प्रोटॉन ज़्यादा हो गए. इसको मैं पी लिख दे रहा हूँ, यहाँ पे एन लिख दे रहा हूँ, है ना. तो निगेटिव चार हो गया, पॉजिटिव कितना, पाँच हो गया. तो ये क्या कहलाएगा, आयन बनेगा, वो पॉजिटिव आयन बन जाएगा. क्लियर है, दिस इज बिकम्स पॉजिटिव आयन. उसी तरीके से, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ से एनर्जी मिलने के बाद यहाँ से निकल जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, आयन बन जाएगा, जो कि हम इसको आयन के तौर पे देखते हैं, और ये कहलाता है डोनर आयन. डोनर मतलब डोनेट करने वाला, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दिया है, इसलिए क्या कहलाया, डोनर आयन कहलाया. ठीक है, अब इसमें मेजोरिटी क्या है, इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की संख्या इसमें ज़्यादा होगी. क्योंकि पेंटावेलेंट इम्यूनिटी की वजह से इलेक्ट्रॉन एक एक्स्ट्रा है, जो कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स के तौर पर ये होंगे. माइनॉरिटी कुछ जनरेट होंगे. क्यों माइनॉरिटी जनरेट होगी, क्योंकि जब इसको हिट मिलेगा, तो जब इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से फ्री होगा, तो इट विल जनरेट ए होल्स ऑल्सो. दैट मीन्स होल्स विल बी, बिकॉज इलेक्ट्रॉन्स का जस्ट अपोजिट, यानी कि वो एबसेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज नथिंग बट होल्स. ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि एक एन टाइप मटेरियल में डोनर एटम होते हैं, इसके बाद माइनॉरिटी कैरियर होल्स होता है, जो कि थर्मली यानी कि हीट या पोटेंशियल की वजह से जनरेट होता है, और मेजोरिटी कैरियर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. तो इसी के बारे में हम वन बाई वन थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं डिफाइन. तो द मटेरियल यूज एज ए impurity is doping process is known as dopant. यानी कि अब इसके पहले क्या किया था, the process of adding impurity is called doping. क्लियर है. अब अगर हम जिस impurity को मैं ऐड कर रहा हूँ, वो क्या कहलाएगी, dopant कहलाएगी. For example, यहाँ पे antimony अगर हमने लिया है, तो antimony यहाँ पे क्या बन जाएगा, dopant बन जाएगा. Next, when the pentavalent impurity is added to make n-type semiconductor, an additional fifth electron due to impurity atoms remains free. जैसा कि हमने बात किया था कि इसमें जब हम पांच रखेंगे, तो सिलिकॉन या किसी भी सेमीकंडक्टर के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो चार के साथ बॉन्डिंग हो जाएगी, एक पांचवा जो होगा वो क्या हो जाएगा, फ्री बन जाएगा, फ्री रह जाएगा. अब रिमेनिंग जो इलेक्ट्रॉन्स है, रिमेनिंग इलेक्ट्रॉन्स, वो लूजली बाउंड टू इट्स पैरेंट एटम, यानी कि एंटीमनी के साथ वो लूजली बाउंड होंगे, एंड इट इज़ रिलेटिवली फ्री टू मूव विद इन द न्यूली फॉर्म्ड एन टाइप मटेरियल. यानी कि जो ये खाली जो रिमेन फ्री इलेक्ट्रॉन्स रह गया, वो क्या होगा, वो लूजली अटैच रहेगा बॉन्डिंग, क्योंकि अगर ये एटम है और इसके साथ सिर्फ ये एक इसकी बॉन्डिंग नहीं हो पाई है, तो इसका मतलब है कि इसके साथ इसका अटैचमेंट काफ़ी वीक है, और जैसे ही इसको कुछ एनर्जी मिलेगी, ऑटोमेटिकली ये क्या हो जाएगा, ये फ्री हो जाएगा. मतलब बाकी कंपेयर में एक तरीके से देखा जाए तो ये फ्री है. ठीक है, सिमिलरली वी कैन से दैट डिफ्यूज इम्प्यूरिटी विथ 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स इज नथिंग बट कॉल्ड डोनर एटम्स. मतलब कि अगर जो जिसके पास 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है, जो इम्प्यूरिटी हमने ऐड किया है, वो डोनर एटम कहलाएगा. क्यों डोनर एटम कहलाएगा, क्योंकि वो एक डोनेट कर सकता है, वो दे सकता है. तो दैट्स वाई, जैसे मैंने बात की थी, वो आयन बन जाएगा. लेकिन अगर मैं बोलूँ कि एक इस कंडीशन में, जो हम अभी कंडीशन बात कर रहे हैं, उस कंडीशन में अगर मान लो एक कोई एक्स या वाई एक एटम है, जिसके बाकी जो मतलब इसके 5 इलेक्ट्रॉन्स हैं इसमें, इसको एन से डिनोट कर रहा हूँ, और 5 प्रोटॉन है इसमें. ठीक है, इसकी बॉन्डिंग मतलब अगर देखा जाए, तो इसके 4 आउटर मोस्ट ऑर्बिट के साथ इसकी सारी बॉन्डिंग कंप्लीट है. एक इलेक्ट्रॉन इसमें एक्स्ट्रा यहाँ पे है, जो कि इसके एटम से अभी डिटैच नहीं हुआ है. इट मींस दैट जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, उतने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स हैं, तो ये क्या इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है. क्लियर है, तो दिस इज दैट्स वाई इट इज़, ये बहुत समझने वाली बात है कि
एन टाइप या पी टाइप अपने प्रेजेंट कंडीशन में वो क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, ठीक है। तो इसलिए जो हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा या होल्स की, वो तब होता है, वो जैसे मान लो ये एक एक बाउंड्री है, इसके अंडर में आपके नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स है, तो इस बाउंड्री में ही रहते हैं, यानी कि जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स या नंबर ऑफ होल्स होते हैं वो इसी के अंडर में रहते हैं, तो उनकी संख्या बराबर रहती है। ओनली व्हाट हैपेंस, इलेक्ट्रॉन्स जो फ्री होता है वो ज़्यादा या कम होता है, या होल्स ज़्यादा या कम होते हैं। इट इज़ क्लियर? यस। सो नाउ If an n-type material, the electron is called majority carrier and the hole is minority carrier. यानी कि n-type में देखा जाए तो majority का मतलब ज़्यादा संख्या में free electrons होते हैं। electrons का मतलब free electrons, यानी कि electrons जब energy मिलने के बाद free हो जाते हैं तो इसको free electrons बोलते हैं, तो इनकी संख्या ज़्यादा होती है। और minority में क्या होते हैं? Holes होते हैं। तो holes are in the case nothing but minority. Now, पी टाइप सेमीकंडक्टर की बात कर लें, हमने एन की बात कर ली, शॉर्ट में हम क्या करें, एन टाइप में मेजोरिटी चार्ज करिए इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, माइनॉरिटी चार्ज करिए होल्स होते हैं। याद रखने के पॉइंट से, एन का मतलब नेगेटिव, नेगेटिव ज़्यादा और पॉजिटिव कम। दूसरा पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी, पेंटावेलेंट मतलब ज़्यादा वाला, जिसमें ज़्यादा वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो वो इलेक्ट्रॉन्स एन टाइप कहलाएगा, जिसमें कम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होगा वो पी टाइप में होगा। क्योंकि ज़्यादा होगा तो चार से ज़्यादा होना चाहिए, अगर चार के साथ चार की बॉन्डिंग हो गई एक बच जाएगा तो वो क्या बन जाएगा, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब आते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल पे, तो पी टाइप सेमीकंडक्टर का मतलब हम अगर याद करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से, पी टाइप का मतलब पॉजिटिव टाइप समझते हैं। ओके, सो अगेन इस केस में क्या होता है, जो बॉन्डिंग होगी वो जो डोपिंग होगी वो ट्राईवैलेंट वैलेंस इलेक्ट्रॉन के साथ होगी, यानी कि जो चार से कम, हमारा सिलिकॉन का या सेमीकंडक्टर का आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, यानी कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो चार होते हैं, तो अगर चार से कम के साथ मैं किसी इसकी शेयरिंग या बॉन्डिंग कराता हूँ तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटीज़, और ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी की वजह से जो मटेरियल बनेगा वो कहलाएगा पी टाइप सेमीकंडक्टर मटेरियल। और इस केस में जनरली यूज़ करते हैं वो बोरोन, गैलियम, इंडियम, इस तरीके से मटेरियल्स को हम लोग यूज़ करते हैं। अब ट्राईवैलेंट इम्प्योरिटी जो जनरली कंसिस्ट करती है वो थ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, जो हमने बात कर लिया, ट्राईवेलेंट का मतलब तीन वैलेंट वाली, एंड इट इज़ ऑलवेज रेडी टू एक्सेप्ट वन इलेक्ट्रॉन्स, एंड दैट्स व्हाई इट इज़ कॉल्ड एक्सेप्टर इम्प्योरिटी। यानी कहने का मतलब क्या है कि इस केस में अगर चार आउटर मोस्ट ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब ये तीन की साथ बॉन्डिंग हो जाएगी, एक यहाँ पे वैकेंट रहेगा, यानी कि ये हमेशा रेडी रहेगा कोई भी एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए, इज़न्ट इट? सो दैट्स व्हाई इसको हम लोग बोलते हैं एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज, एक कमी है इसके पास यानी कि वो एक्सेप्ट करेगा, है ना। अब एन टाइप में क्या था, एक एक्स्ट्रा था, तो इसलिए वो डोनर इम्प्योरिटी था, वो डोनेट कर पा रहा था। तो जब भी इम्प्योरिटीज़ की बात होगी तो याद रखना पी टाइप में एक्सेप्टर, यानी कि वो हमेशा एक्सेप्ट करने के लिए तैयार रहेगा, और एन टाइप में डोनेट करने के लिए तैयार रहेगा, तो उसको एन टाइप इम्प्योरिटी, यानी कि पेंटावेलेंट को हम डोनर इम्प्योरिटी एंड ट्राईवेलेंट को हम एक्सेप्टर इम्प्योरिटी भी बोलते हैं। ओके ओके, सो नाउ सो नोट दैट देयर इज नाउ इनसफिशिएंट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टू कंप्लीट द कोवेलेंट बॉन्ड, एंड दैट्स व्हाई द न्यूली फॉर्म जो लैटिस होगा उसमें एक इलेक्ट्रॉन्स की कमी रह जाएगी, है ना। एंड दैट यू कैन से दिस वन ऑप्शंस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज नथिंग बट कॉल्ड होल्स, and that is nothing but it is represented by a positive sign, and that means either with a hole or with a positive sign we represent as a hole. So let us see here, that is with this structure as compared to this one, this is the structure, lattice structure we have shown it out. So in this atom and this material we have all silicon, but इसके बीच में हमने एक बोरन को हमने डाल दिया, यानी कि इसकी इम्प्योरिटी जो डाली वो क्या है, बोरन, ये बोरन क्या हो गया, इम्प्योरिटी हो गया। इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में तीन इलेक्ट्रॉन्स है, 1, 2 एंड 3, तो तीन जो है वो बाकी जो सेमीकंडक्टर है सिलिकॉन के साथ जो इसके एडजेसेंट में है उनके साथ इसकी ये बॉन्डिंग हो जाएगी, क्लियर है। लेकिन ये जो एक्स्ट्रा जो बचा हुआ है, जो जिसमें कि इसके पास तीन ही इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक की कमी है, लेकिन इसके बगल में जो सिलिकॉन है उसके पास एक्स्ट्रा ज़्यादा है, तो ये जो खाली स्थान है, यानी कि जो जहाँ पे इसकी बॉन्डिंग नहीं हो पाई, जो बॉन्डिंग नहीं बन पाई, इसको डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी कि होल्स बोलते हैं। तो डिफिशेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या कहलाया, होल्स कहलाया, ओके। और इसी की वजह से ये इसको कहते हैं हम पी टाइप सेमी कनेक्टर मटेरियल, यानी कि इसमें मेजोरिटी जो होता है वो होल्स होती है, पी टाइप्स होता है, और जो माइनॉरिटी होती है वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्लियर। इसमें भी जैसा कि हमने पहले बात की थी, इसमें भी तीन टाइप के मटेरियल्स मतलब चार्जेस होंगे, जैसे
एक्सेप्टर आयंस, यानी कि जो होल्स अगर किसी के साथ किसी मिल गया, यानी कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इसने ले लिया, एक इलेक्ट्रॉन्स इसको मिल गया, तो इसमें क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन की संख्या यानी कि ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि ये क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट कर लिया इसने, तो दैट्स व्हाई इट इज़ कॉल्ड एक्सेप्टर आयन्स। और इसको हम किसे दिखाते हैं, निगेटिव आयन के थ्रू दिखाते हैं। निगेटिव आयन का मतलब इसमें एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया, ठीक है। बोरोन के आउटर मोस्ट ऑर्बिट में 3 इलेक्ट्रॉन्स थे फॉर एग्जाम्पल, और टोटल मान लो 5 है इसके पास, तो 5 इलेक्ट्रॉन्स हैं और 5 प्रोटॉन है, लेकिन अगर ये एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसमें ले लेगा तो इसमें इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएंगे, 6 हो जाएंगे। सो दैट्स वाई इसकी इसको बोलते हैं एक्सेप्टर, इसने एक्सेप्ट कर लिया और इलेक्ट्रॉन्स इसमें क्या हो गया, ज़्यादा हो गया, क्लियर। नाउ माइनॉरिटी कैरियर, तो माइनॉरिटी कैरियर इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन्स की एक डिफिशेंसी है, तो दैट्स वाई इट इज़ क्या कहलाएगा, माइनॉरिटी जो होगी वो इलेक्ट्रॉन्स होंगी और मेजोरिटी क्या होंगी, होल्स होंगी, है ना। यानी कि होल्स का मतलब ये पॉजिटिव जो की संख्या है वो इसमें ज़्यादा होगी, क्लियर। सो दिस इज ऑल अबाउट योर पी टाइप सेमी कंडक्टर मटेरियल। नाउ इलेक्ट्रॉन वर्सेस होल फ्लो, जस्ट टू रिमाइंड यू ऑल दैट इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स के फ्लो में कैसे फ्लो करता है, उसमें क्या डिफरेंसेस है, दैट जस्ट विल सी इन विद इन मिनट्स। अब इसमें क्या है कि होल्स कुछ अलग नहीं होता, होल्स कोई अलग चार्ज मटेरियल नहीं है, इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी को ही होल्स बोलते हैं। इट मीन्स दैट कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जब सफिशेंट अमाउंट ऑफ एनर्जी गेन कर लेता है तो क्या करता है, वो कोवैलेंट बॉन्ड को ब्रेक कर देता है, ये ब्रेक कर देता है इट्स कोवैलेंट बॉन्ड को एंड फिल्स द वॉइड क्रिएटेड बाई होल्स। यानी कि जो होल्स पहले से बना रहता है उसको क्या कर देता है, क्योंकि होल्स है तो ऑटोमेटिकली वो क्या करेगा, वो चाहेगा कि उसको इलेक्ट्रॉन मिल जाए, तो उसकी जो वैकेंसी है उसको क्रिएट करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स चला जाता है ना। तो देन दिस इज नथिंग बट कह सकते हो कि अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स है, दिस इज इलेक्ट्रॉन्स एंड दिस इज नथिंग बट होल्स, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर इधर मूव किया तो अब इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया और होल्स कहाँ क्रिएट हो गया, यहाँ क्रिएट हो गया, इजंट इट। तो जिस साइड में इलेक्ट्रॉन्स मूव करेगा उसके ऑपोजिट में क्या होगा, होल्स मूव करेगा। गेटिंग माई पॉइंट, जैसे ट्रांसफर ऑफ होल्स टू द लेफ्ट ऑफ फॉर एग्जाम्पल, इसको मैं आपको एक फिगर के थ्रू दिखाता हूँ तो ज़्यादा आप लोगों को क्लियर हो पाएगा। लेट अस सी हियर, तो जैसे यहाँ पे इसके पास क्या था, वैकेंट था, मतलब खाली था। अब यहाँ ये जो इलेक्ट्रॉन है सिलिकॉन का, ये क्या करेगा, इसको फिल करने के लिए, क्योंकि पास एडजेसेंट एटम है, इसको फिल करने के लिए यहाँ पे चलाया। तो जैसे ही ये फिल करने के लिए इधर मूव किया, इलेक्ट्रॉन्स का इधर मूवमेंट हो गया, तो अब ये होल्स जो है फिल हो गया और यहाँ पे अब होल्स बन गया, दिस विल बिकम्स एन होल्स। तो इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो इधर से लेफ्ट से राइट की तरफ हो रहा है तो होल्स का फ्लो राइट से लेफ्ट होगा। गेटिंग माय पॉइंट, सो दैट्स व्हाट द इलेक्ट्रॉन होल पेयर का ये होता है। तो ओवरऑल हमने क्या बात किया, टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, दो टाइप्स के होते हैं, इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक क्या होता है, मतलब प्योर सेमीकंडक्टर। एक्सट्रिंसिक क्या होता है, जब हम उसमें इंप्योरिटी ऐड करते हैं। एक्सट्रिंसिक के बारे में हमने फिर दो बात किया, हमने एन टाइप एंड पी टाइप। एन टाइप का मतलब जिसमें एन यानी कि इलेक्ट्रॉन्स यानी कि नेगेटिव ज़्यादा हो, पी टाइप का मतलब जिसमें होल्स या पॉजिटिव ज़्यादा हो, ठीक है। सो दैट्स व्हाट ऑफ अबाउट टुडे लेक्चर, लेट अस टेस्ट योर सेल्फ विद सम पॉइंट्स एंड दैट वी हैव स्टडीड। द फर्स्ट क्वेश्चन इज द सेमी कंडक्टर हैविंग पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी इज कॉल्ड, यस इट इज नथिंग बट एन टाइप, यानी कि द सेमी कंडक्टर मटेरियल जिसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में 5 वैलेंट इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको एन टाइप सेमी कंडक्टर मटेरियल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द मटेरियल इज यूज एज इम्प्योरिटी इन डोपिंग प्रोसेस इज कॉल्ड, इज नोन एज, यस डोपेंट, क्योंकि जो मटेरियल हम यूज़ करते हैं डोपिंग प्रोसेस के लिए उसको हम डोपेंट बोलते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन, जस्ट सिंपल डिफ्यूज इम्प्योरिटी विथ 5 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आर कॉल्ड, यानी कि जो इम्प्योरिटी जिसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में 5 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एक तो पेंटावेलेंट नाम होता है, दूसरा यस इट इज़ नथिंग बट डोनर एटम्स, इसको क्योंकि वो डोनेट कर सकता है, एक एक्स्ट्रा है उसके पास, दैट्स व्हाई इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड डोनर एटम्स। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज द प्रोसेस ऑफ एडिंग इम्प्योरिटी टू ए सेमी कंडक्टर इज नोन, ऑलरेडी वी हैव टॉक्ट अबाउट इट, दैट्स नथिंग बट डोपिंग। डोपिंग इज द प्रोसेस ऑफ एडिंग एन इम्प्योरिटी, दैट्स वॉट वी हैव टॉक्ट अबाउट। वेन सेमी कंडक्टर मेटेरियल इज डोप्ड विद ट्राई वैलेंट इम्प्योरिटी इट इज नोन एज, यस दैट सेम थिंग, इट इज़ लाइक ट्राई वैलेंट इम्प्योरिटी, दैट मीन्स इट इज कॉल्ड एज पी टाइप सेमी कंडक्टर। ओके सो दैट्स वॉट फॉर टूडे लेक्चर, थैंक यू, होप यू अंडरस्टैंड इट आउट। इन केस ऑफ एनी क्यूरीज मेल मी ऑयर एट hari.mohan@krishnacollege.ac.in। थैंक यू एवरीवन।